दोस्तों ये आर्मी वाला इस लड़की को पीछे से पकड़ लेता है और कहता है कि बहुत ढूंढने के बाद मिली हो। तो ये लड़की के इसमें एक चांटा मार देती, कहती शर्म नहीं आती आपको, एक किसी भी लड़की को पीछे से पकड़ लेते हो। और ये लड़की गुस्सा आ जाती है, तभी ये कहती है कि मैं पुलिस को कॉल करूंगी। ये लड़का भाग जाता है यहाँ से, तभी ये लड़की फिर से पकड़ लेती है और पुलिस को भी वहाँ पर बुला लेती है। तभी ये पुलिस वाला आता है और कहती है कि दोस्तों 1 मिलियन के बहुत करीब हैं और इसी महीने 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो भी जाएंगे। और यार आपका एक सब्सक्राइब करने से मेरे 1 मिलियन कंप्लीट भी हो जाएंगे। और एक लाइक भी कर दो और हाँ अपने प्यारे शहर का नाम भी लिख दो कमेंट में, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे सब्सक्राइबर कहाँ से हैं। मैडम इस सर की गलती नहीं है, इसको तो ऊपर से ऑर्डर आई थी कि एक लड़की भागी हुई है उसको पकड़ना है, तभी